दादी और बंदर रेगिस्तान में घर बना रहा था, लेकिन एक दिन ऐसा हो जाएगा दादी के साथ कोई सोचा नहीं था। रुक जा बेटी, तेरा घर में मैं हमेशा खुशहाली लेके आऊंगा। तेरा मम्मी पापा हमेशा खुश रहेगा। बस मेरा एक काम कर दे, ये वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दे और अपने सच्चे 5 मित्रों को ये वीडियो शेयर कर दे और कमेंट में हर हर महादेव लिख दे। बंदर दूर दूर से पानी लेके आता था, दादी भी ईटा लेके आता था। फिर एक दिन इनका घर बन के कंप्लीट हो गया। दादी उस घर में एक दिन रेस्ट कर रहा था, लेकिन एक दिन बहुत तूफान आया था। तूफान में और बारिश का पानी में वो घर टूट के नीचे बिखर गया और अकेला बंदर उधर बैठ बैठ के रो रहा था।